हेलो नमस्कार फ्रेंड्स। आप देख रहे हैं अंबिका इलेक्ट्रॉनिकल। तो आज हमारे पास आया है एक JBM कंपनी का रॉक्स कार ऑडियो 275 वैट RMS का एक 8 इंच का सबवूफर है दोस्तों। ये आज मैंने परचेस किया है। इसकी ऑनलाइन प्राइस बहुत ज़्यादा थी, इसलिए मैंने इसको ऑफलाइन ही परचेस किया है। तो ये ऑफलाइन मुझे मिला है करीब करीब 750 रुपये का मिला है। आज ही मैं इसको लेके आया हूँ। तो इसकी अभी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि इसमें कैसा है क्या है, सब कुछ इसके अंदर का देखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं। तो अनबॉक्सिंग करने से पहले दोस्तों, मेरा ये चैनल न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, और शेयर भी कर देना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। तो चलिए अब इसको देखते हैं। तो इसके बॉक्स पर देखो तो दोस्तों, सबसे पहले एक 8 इंच का सबवूफर है। इसकी हैंडलिंग पावर है 275 वैट, और पीक हैंडलिंग पावर है 1500 वैट, 1500 वैट। ये 90 dB का है, और ये फ्रीक्वेंसी हैंडल कर सकता है 32 हर्ट्ज से 180 हर्ट्ज, और ये 4 ओम में है। और इसके डायमीटर से 203 mm, 203 mm दोनों साइड से, दोनों भी साइड से 203 mm का है, और 8 इंच का है। यहाँ पर भी वही सब लिखा हुआ है दोस्तों। इसका कलर कुछ यहाँ पर नहीं लिखा है, और ये 1 साल की वारंटी है दोस्तों। मेरे ख्याल से यही कलर अंदर का भी होगा। तो चलिए अब इसका सब ऊपर देख लेते हैं अंदर से। दोस्तों बॉक्स का तो काम हो गया। तो ऐसी कुछ इसकी पैकेजिंग है दोस्तों। ये पॉलीथीन अच्छी दी है दोस्तों इसके लिए। इसलिए सब ऊपर को बाहर निकालते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, वाह दोस्तों, अच्छा खासा इसका कोन वगैरह है दोस्तों, प्रॉपर है दोस्तों। इसके पीछे देखिए, देखिए दोस्तों, इसके ऊपर भी वही सब लिखा हुआ है। 1500 वैट पीक पावर, जेबीएम जेबीएम रॉक्स की यहाँ पर ब्रांडिंग है दोस्तों। मेडियन मेड इन इंडिया है, और ये कार सब ऊपर है दोस्तों। इसको हम कार में तो नहीं पर घर पे यूज करेंगे। मेरे पास एक बैंड पास है, उसके अंदर मैं इसको लगाने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों, 8 इंच, 203 mm हाइट पावर कार सब ऊपर, इंच पावर कार सब ऊपर। इसका कोन भी आप देख सकते हो दोस्तों। ये नॉन टच पेपर नहीं है, ये कुछ अच्छा पेपर है दोस्तों। ये नॉन टच तो नहीं है, इतना तो सिंपल है। और इसकी वॉइस कॉइल आप देख सकते हैं यहाँ पर है। और ये एयर पास के लिए यहाँ पर होल दिए हुए। कॉइल अगर हीट वगैरह होगी तो इसको ठंडा वो ये कर देगा। यहाँ पर भी एक होल दिया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हो। और इसकी आगे की लुक वाइज बहुत अच्छा है दोस्तों। इसका पर्दा वगैरह सब अच्छा है दोस्तों। डस्ट कैप भी देख सकते हो, बड़ी लगाई हुई है, और उसके ऊपर भी JBM रॉक्स की ब्रांडिंग है दोस्तों। ये मैंने 2-3 जगह ये सब ऊपर देखा था, इसलिए मैंने ऑनलाइन परचेस करने की सोची थी, पर ऑनलाइन इसका प्राइस बहुत ज्यादा है दोस्तों। 1200 से 1500 तक ये मिल जाता है दोस्तों। तो मैंने इसको ऑफलाइन देखा। हमारे महाराष्ट्र लातूर में ये सब कुछ मिल जाता है। तो एक बार मैंने लोकल मार्केट में विजिट किया। आप भी इसको लोकल मार्केट में पहले विजिट करना, फिर उसके बाद ऑनलाइन लेने का सोचना दोस्तों। तो चलिए इसकी आप साउंड टेस्टिंग कर लेते हैं। मेरे पास 2SC 5219-43 का एक मोनो सब ऊपर के लिए मैंने 100 वैट वाला मोनो सब ऊपर ड्राइवर है दोस्तों, उससे मैं इसको टेस्ट करने वाला हूँ। चलिए इसकी अभी टेस्टिंग करके देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसकी एक बार सोल्डरिंग हम कर लेते हैं। तो जो मैं ऑनलाइन जो देखा था ना, उसके अंदर सिर्फ इतना ही डिफरेंस था कि उसको यहाँ पर ये जो कनेक्टर है इस पे बनाना सॉकेट थे, और इसको नॉर्मल वाले सॉकेट से दोस्तों। तो इसके ऊपर हम अच्छी तरीके से सोल्डरिंग कर लेंगे दोस्तों, उसके बाद ही कनेक्टर्स लगाएंगे। तो आप इसको निकाल कर बनाना सॉकेट भी यहाँ पर लगा सकते हैं दोस्तों। ये यहाँ से रिबिट निकाल देने का, और यहाँ से सोल्डरिंग निकाल देने के, और बनाना सॉकेट लगा देने का। तो चलिए देखते हैं इसकी सोल्डरिंग। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर तो कर ही देना दोस्तों प्लीज। चैनल को मेरे सपोर्ट करना दोस्तों। तो हम इसका भी प्लस माइनस देखते हुए यहाँ पर हम कर रहे हैं प्लस का कलेक्शन। ये गया माइनस,
दोस्तों स्पीकर का कलेक्शन करते समय प्लस और माइनस का खास ध्यान रखिए दोस्तों, क्योंकि उससे स्पीकर की और जिस बोर्ड से हम आप उस स्पीकर को चला रहे उसकी लाइफ बढ़ जाती है दोस्तों। तो अभी मेरे पास 200 वाट वाला कौन सा ही सब ऊपर ड्राइवर बोर्ड नहीं है, मेरे पास मोनो 100 वाट ही है सर अभी फिलहाल तो दोस्तों। तो उसी से हम इसको टेस्ट करेंगे, इसकी हाई पावर हम टेस्ट नहीं कर पाएंगे दोस्तों अभी, तो जितना चल जाएगा उतना ही देख लेंगे दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो। दोस्तों इसकी कलेक्शन हम एम्पलीफायर के साथ अभी कर लेते हैं दोस्तों। ये गया सब ऊपर का प्लस और ये गया माइनस। चलिए दोस्तों हम लोग कलेक्शन करके लेते हैं। सबसे पहले नीचे वाला एक प्लस है दोस्तों, तो प्लस के सेक्शन में हम लोग इसका प्लस जोड़ देंगे। तो ये गया प्लस और ये गया माइनस। प्लस माइनस का ध्यान जरूर रखिएगा दोस्तों। तो चलिए इसका भी साउंड टेस्ट शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों चलो हम इसका भी पावर ऑन कर लेते हैं। तो देखिए ये क्लियर हो चुका है दोस्तों। तो हम इसमें एनसीएस सॉन्ग प्ले करके लेते हैं। तो चलिए एनसीएस सॉन्ग प्ले कर लिया है, वॉल्यूम ऐसे फिल कर दिया दोस्तों। तो अभी करते हैं इसकी साउंड टेस्ट। देख सकते हैं दोस्तों इसका बास पंच कितना अच्छा दे रहा है दोस्तों। ज्वाइन करके हम देखते हैं दोस्तों, इसके साथ एक सैटेलाइट स्पीकर लगाते हैं दोस्तों और फिर उसके बाद इसकी साउंड टेस्टिंग करते हैं। देख सकते हैं इसके साथ मैंने एक सैटेलाइट का स्पीकर यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है। तो चलिए अब इसकी साउंड टेस्ट करके देखते हैं कैसी है क्या है। वॉल्यूम फुल कर लेते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों लगे हाथ इसकी फ्रीक्वेंसी भी टेस्ट करके देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है ऐसे दोस्तों। ये फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हैं। कंपनी में 30 हर्ट्ज पूरी की 30 हर्ट्ज से जबकि 132 हर्ट्ज से 180 हर्ट्ज कंपनी बोली थी दोस्तों इसकी। तो अभी हम इसको 32 से ज्यादा दे रहे हैं, 33 हर्ट्ज पे अच्छी खासी फ्रीक्वेंसी निकाल रहा है दोस्तों। और फ्रीक्वेंसी बढ़ा
देखिए दोस्तों, ये अच्छी खासी फ्रीक्वेंसी जनरेट कर पा रहा है दोस्तों। ये अभी मैक्सिमम 100 वैट पर चल रहा है दोस्तों। कितने अच्छी तरीके से मूव हो रहा है दोस्तों। और यहाँ पर एयर का फ्लो भी साफ है दोस्तों, कुछ भी नहीं है। इसके हम हीटिंग इशू चेक करेंगे। तो दोस्तों ये थोड़ा भी हीट नहीं हुआ है दोस्तों। और इसकी कॉइल में भी हीटिंग हम देख लेते हैं कि यहाँ से हीट हुआ है क्या। नहीं दोस्तों, यहाँ पर से भी ये थोड़ा भी हीट नहीं हुआ है। तो इसकी कंपनी तो बोल रही है 275 वाट सपोर्ट करता है, पर मैं रेकमेंड करूंगा कि इसको 150 आगे मत चलाइए दोस्तों। बताऊं कि आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक्स कर देना दोस्तों। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद दोस्तों।